यस। वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हो बच्चों आप लोग सब? ओके। तो आज हम सिर्फ डायग्राफ रिकैप करेंगे जो लास्ट क्लास में सीखा था। हम सिंगल साउंड्स बहुत बार रिकैप कर चुके हैं, तो इसीलिए हम डायग्राफ रिकैप करके और आगे बढ़ने वाले हैं। तो लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था बेटा? क्या देखा था? यस, हमने एस एच डायग्राफ देखा था। और क्या देखा था? सी एच डायग्राफ, सी एच। ये दोनों डायग्राफ अभी तक हमने देखा है। तो हमने देखा था बेटा कि एस एच जो है श का साउंड करता है, यानी कि हिंदी में आधा वाला श नहीं बोलने का। और ये जो है च च च च च च नहीं बोलना है, च च च सिर्फ इतना ही बोलना है। करेक्ट। तो अभी हम क्या देखने वाले हैं? आपको बोलोगे मैम, क्या मैम आप ऐसे बोल रहे हो, ऐसे करके बोलने वाले हो मुझे। तो क्या है मालूम है? जो सी एच है ना हमारा, 3 प्रकार का साउंड निकालता है। हाँ, सिर्फ ये जो एस एच है ना बहुत बढ़िया है, सिर्फ श ही बोलता है। मगर ये सी एच जो है ना बेटा, 3 साउंड निकालता है। क्या निकालता है बेटा हमारा? 3। तो फिर हम कैसे पहचाने मिस, कब कौन सा बोलना चाहिए करके आप बोल सकते हो। पहले पहले हम देखेंगे सी एच जो है कौन सा स्वर निकालता है, फिर उसके हिसाब से वर्ड्स देखेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगी। ठीक है ना? तो ध्यान से सुनिएगा ये क्लास। ओके। सी एच जो है हमारा, पहले साउंड तो हमने देख लिया है जो कि है च। करेक्ट। 90% ऑफ द वर्ड्स, 90% जो है आपको च जो है च च च च च ही करता है। मगर वो 10% है ना, कभी कभी है ना, च जो है ना इसका साउंड निकालता है, श का साउंड निकालता है। क्या निकालता है? एस एच का साउंड निकालता है, यानी कि श का साउंड। तो खुद च इंग्लिश में बोले तो च का साउंड निकालता है, हिंदी में श का साउंड भी निकालता है। और दूसरा क्या साउंड निकालता है मालूम है क्या? इसका साउंड निकालता है, आधा वाला क क क क क, जो कि है हम ये भी बोल सकते हैं या ये भी बोल सकते हैं। दोनों भी तो क ही बोलते हैं। अगर हम हाल फिलहाल इसको लेंगे, ओके, तो ये। तो आपको कब ये च है, ये च च च है, ये श है, और ये क है। कितने लोग को रिपीट चाहिए तो मुझे चैट बॉक्स में बता दीजिए बेटा कि रिपीट चाहिए। कितने लोग को क्लियर है तो बता दीजिए मुझे, ताकि मैं आगे बढ़ूं। क्या है कि मैंने क्या बोला, जो च च च सी एच जो है 3 प्रकार का साउंड निकालता है, जो कि है च, श और क। ओके। क्लियर है ना बेटा? तो हम उदाहरण देखेंगे, कब कहाँ वो च बोलता है, कब कहाँ वो श बोलता है, और कब कहाँ वो क बोलता है। ठीक है ना? तो ऑलरेडी हम इसके वर्ड्स देख चुके हैं, अगर फिर भी हम लिखेंगे ताकि हम इजीली कंपेयर कर सके। ओके। यस। तो मैं दूसरा पेन लेती हूं ताकि आप इजीली समझ सको। च एम्प, चैम्प। यहाँ पे आ गया अपना च च च च इन, चिन। ओके। चिन। च एट, चैट। ओके। समझ गए आप? च च च, यहाँ सब उसने च ही तो बोला, च च बोला। यहाँ पे अभी कहाँ पे श बोलते हैं ऐसे। तो आपने बहुत बार सुना होगा, जब हमको बावर्ची यानी कि बावर्ची बोलना है इंग्लिश में, तो उसको हम क्या बोलते हैं? बहुत लोग उसको चेफ बोलते हैं। वो चेफ नहीं है बेटा, च च च चेफ नहीं है, वो शेफ है। श श श श शेफ। ओके, क्या है वो शेफ है। आई मीन सॉरी, यहाँ पे शेफ, श श। तो वहां पे ये क्या बोल रहा है बेटा? शेफ। राइट प्रोनाउंसिएशन क्या है? शेफ है। यहाँ पे लिखोगे तो वो चेफ बटने में आएगा, जो कि आमतौर से लोग उसको चेफ ही बोलते हैं। मगर उसको चेफ नहीं प्रोनाउंस करना चाहिए, शेफ प्रोनाउंस करना चाहिए। क्या करना चाहिए बेटा? शेफ। और दूसरी बात, जिसमें टेलर सीता है उसको क्या बोलते हैं हम? मशीन। म एशीन, म ए श
मगर हम सी एच ही लिखते हैं। तो यहां पर उसने क्या बोला, सी एच ने च नहीं बोला। ओके, मशीन। ओके, मशीन। अभी यहाँ पे ई और न, ये ई ने क्यों कुछ बोला नहीं वो मैं बाद में सिखाऊंगी आपको। हाल फिलहाल ही आप इतना जान लीजिए कि इसमें म एश इन मशीन, ये ई जो है यहाँ पर चुप है। क्यों चुप है वो मैं बाद में सिखाऊंगी। आज हम क्या सीख रहे हैं विशेष रूप से, कि च जो है कितने प्रकार के साउंड निकालता है, जो कि है च, श और क है। क्लियर। तो यहां पर भी देखिए, अगर हम इसको यहाँ पर च पढ़ेंगे तो ए च मैचीन हो जाएगा। क्या होगा अगर हम यहाँ पर च पढ़ेंगे तो ए चीन। अगर क पढ़ेंगे तो ए क्वीन मैकीन हो जाएगा। सब भी आपको पढ़ना आएगा, मैकीन, मशीन, सब पढ़ना आएगा, मगर आपको कौन सा सही प्रोनाउंसिएशन है वो ही तो हमको पढ़ना है। तो आप पूछोगे मिस हम कैसे मालूम करें कि इसको हम मशीन पढ़ें कि मैकीन पढ़ें कि मशीन पढ़ें। आप पूछ सकते हो मुझसे। तो इसके लिए बेटा कोई ये नहीं है, कोई उपाय नहीं है कि हम मशीन पढ़े किया। आपने जो सुना है, अगर आप मशीन पढ़ रहे हो तो हाँ यही मशीन ही हमने सुना है करके आपको पढ़ना है। मगर आपको इतना याद रखना है, जब कभी भी आप वर्ड्स में सी एच को साथ में देखते हो, उसको 90% वर्ड्स जो है आपको च ही साउंड करता है, मगर 10% कभी च करता है, आई मीन कभी श करता है, कभी क करता है। ओके बेटा। मगर आपको लिखने के टाइम में जब भी आपको क साउंड आए तो आप कभी कभी लोग है ना ऐसे लिख सकते हैं। आपको मैं जब क में आऊंगी मैं बताऊंगी आपको। इसमें भी मशीन आप तो बहुत लोग म एश, मुझे श का साउंड सुनाई दिया, श इन ऐसे लिखेंगे बहुत लोग। ओके। तो आपको इतना, आपको यहाँ पर ही करेक्ट करना पड़ेगा कि बेटा मशीन में वाला ये श नहीं आएगा, आपको सी एच लिखना है। आप पूरा स्पेलिंग रट्टा लगाते हो, MACHINE, उसके बदले इतना याद रख सकते हो ना कि मशीन में जो सी एच आएगा एस एच नहीं आएगा। आसान है ना बेटा। पूरा स्पेलिंग रट्टा लगाने के बदले वो एक भाग सिर्फ आपको याद रखना पड़ेगा कि मशीन में जो पढ़ने के टाइम में आपको ये या तो वो आप ट्रायल एंड एरर मेथड करके पढ़ सकते हो। लिखने के टाइम में आपको जब डिक्टेशन दे रहे हैं, आपको तो श सुनाई दिया मशीन, तो श सुनाई दिया, तो आप क्या करोगे, तुरंत एस एच लिखने का चांस है। मगर लिखो, मगर कुछ तो लिखा ना आपने। मगर बाद में आपको जब करेक्शन होगा आपकी पूरी स्पेलिंग गलत नहीं होगी। इतना सिर्फ ही आपको जानना है कि वहां पर सी एच आएगा, एस एच नहीं आएगा। क्लियर हो आप लोग। मैं प्रोसीड करूं आगे। यस, तो यहां पर जाएं। कौन से वर्ड्स जो हैं हमारे क क क क साउंड करते हैं। जैसे कि आपको, आप कहाँ पे अभी बैठे हो बेटा, कौन सी जगह पे बैठे हो। किसी ने बोला है क्लासरूम, नहीं नहीं, कौन सा क्लासरूम कहाँ पर है। बराबर, स्कूल। तो स्कूल में क्या बोला, हम कैसे लिखते हैं स्कूल, स क क ऊल, क ऊल। ये ऊ जो है, डबल ओ जो है, डायग्राफ है जो ऊ बोलता है, मैंने कल भी बताया था आपको, बुक में सब मैंने बताया था, ये बाद में मैं सिखाऊंगी आपको। तो यहाँ पर अब हमारे क सी एच ने क्या बोला बेटा, उसने क्या बोला, ये वाला क साउंड निकाला। स्कूल, हम सुचूल नहीं पढ़ते हैं, शशूल नहीं पढ़ते हैं, हम इसको क्या पढ़ते हैं, स्कूल पढ़ते हैं। तो इधर क्या बोला, सी एच ने क्या बोला बेटा, क क क क क साउंड निकाला, स्कूल। ओके, तो आपको इतना याद रखना है, स्कूल में है तो ऐसे नहीं लिखने का, स्कूल ऐसे नहीं लिखने का, क्योंकि हमने क्या पढ़ा है, कॉन्सोनेंट के बाद ये वाला क आता है करके हमने पढ़ा था। तो आप तुरंत ऐसे लिख दोगे स्कूल को, ऐसा नहीं लिखना है। आपको इतना याद रखना है कि ये जो क साउंड आ रहा है वो किसी का है, सी एच का है। ओके, क्लियर है बेटा। मैं आगे बढ़ूं,
किसको डाउट है तो डी करके पूछिए, मैं देख रही हूँ आपको लाइव में और चैट बॉक्स में भी, जल्दी जल्दी पूछिए मुझसे, कुछ है तो। नहीं, नो डाउट्स, क्लियर है। और थोड़ा वर्ड्स में बताऊं, अभी केमिस्ट्री आप पढ़ते हो, केमिस्ट केमिस्ट केमिस्ट्री आप लिखो क क क क। अभी कौन सा क लिखोगे, ऐसे थोड़े ही लिखेंगे हम, क ए म ए इस्ट, ऐसे थोड़े ही लिखेंगे केमिस्ट। यहाँ पर हमको क्या याद रखना है, इस क के बदले कौन सा क आएगा, सी एच वाला क आएगा, ऐसे लिखोगे तो ये यहाँ पर आएगा। क्लियर है? बाकी सब आपको पढ़ना आएगा। क, ये क है, एम इस्ट, केमिस्ट। क्लियर? यस, मेरे बच्चों को समझ में आ गया? और वर्ड्स लिखे हम, किसको डाउट है? नो डाउट, मैं इसलिए धीरे से जा रही हूँ, देखिए। तो यहाँ पर क्या बोला, सी एच हमारा च बोला, तो यहाँ पर हमारा च बोला, और यहाँ पर क्या बोला, श बोला, और यहाँ पर क्या बोला, क बोला। करेक्ट? तो और भी वर्ड्स लिखेंगे और समझेंगे हम। यहाँ पर लिखे अभी, ब्रोशर, ब्रो ब ओ ब्रो, श श, यहाँ पर श अर, ये सारा आपको मैं सिखाऊंगी। यू आर ई तो योर होता है, और यहाँ पर ओ क्यों बोला उसने, ब्रो, ओ ओ क्यों बोला, आ नहीं बोला, ब्रोशर नहीं पढ़ते हम इसको, ब्रोशर पढ़ते हैं। ब्र ब्र ब ब्र ओ ब्रो, श श श, यू आर ई को योर योर, ब्रोशर ब्रोशर ऐसे पढ़ते हैं। ओके, तो ये सारा भी हम बाद में सीखेंगे, मगर अभी आपको इतना जानना है कि एस एच में थोड़े ही वर्ड्स हैं, इसीलिए मुझे लिखना पड़ रहा है अभी। ओके, और क्या लिख सकते हैं हम, मशीन लिखे, हाँ। आप ये पढ़ो, आप पढ़ो अभी। पैरा, पैरा, शू श, यहाँ पे श, ऊ, यहाँ पे यू ने ऊ बोला, ऊट, यहाँ पे ई जो है चुप है। ये सारा हम पढ़ेंगे। ई क्यों आखिर में आता है तो चुप रहता है, कुछ भी बोलता नहीं है, वो बाद में हम लास्ट में पढ़ेंगे। ओके, वो भी रूल है। ओके, पैराशूट, इसको कैसे पढ़ते हैं बेटा, पैराशूट। अभी यहाँ पर आए, स्कूल, ये देखिए, ए ओ, ए ए क क क ओ, एक ओ, एक ओ, यहाँ पर भी ओ ने क्यों अपना नाम बोला, क्यों अपना, एक, एक आ, एका, ऐसे नहीं पढ़ते हैं हम इसको, एक ओ पढ़ते हैं, क्यों ओ करके इसको बुलाते हैं, आ नहीं बुलाते हैं। वो सब हम पढ़ेंगे, जब वो पढ़ेंगे ना आप समझोगे, ओ इसीलिए उस दिन मैम ने बोला था एको में हम ओ पढ़ते हैं, आ नहीं पढ़ते हैं करके। ओके, हाल फिलहाल ही इतना जान लीजिए, क्योंकि एक एक दिन एक एक रूल ही हम सीख सकते हैं ना बेटा। हम सारा एक ही दिन में आपको बोलेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ओके, तो ये क्यों हम, आप सोच, हम क्यों ऐसे इंग्लिश को इतना रूल सीखे, आप सोच सकते हो बेटा। अगर आप पूरा स्पेलिंग रट्टा लगाने के बदले, बहुत लोग को इतना मेमोरी नहीं रहता कि सब स्पेलिंग ये मेमोराइज करके रखने के लिए, तो क्या करने का है, तो ऐसे छोटे छोटे रूल्स हम फॉलो करेंगे, तो ये सब हम सारा लिख पाएंगे, पढ़ पाएंगे। मेरे मेरे पास जो बच्चे आते हैं, जो फर्स्ट स्टैंडर्ड के बच्चे हैं, ये सारे स्पेलिंग पढ़ पाते हैं, क्योंकि उनको हमने एलकेजी से ट्रेन किया है इन साउंड्स से। तो वो लोग फर्स्ट स्टैंडर्ड सेकंड स्टैंडर्ड में ही बहुत बढ़िया से सेंटेंस पढ़ पाते हैं खुद ब खुद। अगर उनको बोलेंगे था एक चिट्ठी लिखो, अपने आप को एक्सप्रेस करो इंग्लिश में कुछ भी, तो वो लिख पाते हैं। इधर उधर जैसे ये च का गलती हुआ, जैसे कि वो लोग लिख लेंगे स्कूल करके, ऐसे लिख लेंगे गलत स्पेलिंग, मगर मुझे तो समझ में आएगा कि स्कूल में यहाँ पर वो बच्चा जो है गलती कर रहा है, कि यहाँ पर सी एच आना चाहिए, उसने क लिखा है, मगर स्पेलिंग लिखेगा वो बच्चा, क्योंकि उसको जोड़ जोड़ के लिखना आता है। तो वैसे ही आपको भी बेटा लिखना आएगा, पढ़ना आएगा खुद ब खुद। सिर्फ आपको थोड़े थोड़े ये जो रूल्स है उसको, आप तो बड़े हो अभी, आप तो रूल समझ सकते हो, वो तो छोटे बच्चे हैं, फर्स्ट स्टैंडर्ड सेकंड स्टैंडर्ड में हैं, तो वो रूल्स थोड़ा उनको समझने में टाइम लगता है। मगर वो जहां भी क साउंड आता है, कभी के लिख देते हैं, कभी सी के लिख देते हैं, ऐसे ही गलती होता है, मगर वो पक्का लिख पाते हैं।
तो आप भी लिख पाओगे बेटा। आप सिर्फ ये रूल्स को थोड़ा माइंड में रख के ध्यान से पढ़िएगा। ओके बेटा, समझ में आए हम क्यों फोनिक्स सीख रहे हैं? बहुत ही इजी हो जाएगा आपको। तो चलिए अभी एक एक्टिविटी देखें। समय हो रहा है हमारा, इसलिए हम एक्टिविटी देखेंगे। तो आप बताइए मुझे कि कौन सा वर्ड में कौन सा हमारा जो है सी है, जो है कभी च बोल रहा है या क बोल रहा है या श बोल रहा है, आपको बोलना है मुझे एक्टिविटी के द्वारा। ओके, करें हम? यस। ओके, तो हम मैं मेरा स्क्रीन शेयर करती हूँ बेटा। ये वाला देखिए, सी एच मेक्स थ्री साउंड। च, क, श, तीन साउंड जी सी एच जो है निकालता है। अभी आपको इसमें क्या फाइंड आउट करना है कि ये जो चित्र मैंने दिया है उसमें को सी एच ने क्या बोला, कौन सा स्वर बोला। कि आप इसको क्या पढ़ोगे, इसको च एम्प चैम्प। इसको चैंपियन लिखा है, तो चैंपियन को हम यू आर अ चैम्प ऐसे हम बोलते हैं। तो इसको च एम्प चैम्प, ये ही सही है। तो हम ये इसको भी डाल के पढ़ के देखेंगे। ये च को क जैसा पढ़ेंगे अभी, क एम्प कैम्प। ये देखिए, श एम्प शैम्प। ओके, शैम्पू में देखिए श आ रहा है, एस एच आएगा। तो यहाँ पर सी एच नहीं लिखोगे उस टाइम में। तो ये देखिए, क, ये च है, ये क है, ये श है, तीन स्वर है। तो हम कौन सा वाला चुनेंगे? यहाँ पर सी एच ने च वाला स्वर ही निकाला, तो हम इसको ही टिक करेंगे। अभी अगला वाला देखिए बेटा, ये क्या है? एक ओ। एक ओ यानी कि हम जब पहाड़ वहाड़ पे जाते हैं, आवाज हमको रिटर्न गूंजती है ना। तो यहाँ देखिए एको पॉइंट लिखा है, देखिए एको पॉइंट। तो यहाँ पर हम हेलो बोलेंगे तो वापस हमको आवाज आती है, हेलो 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 ऐसे आवाज आता है। तो उसको ही हम गूंजना, आवाज गूंजने को ही एको इंग्लिश में बोलते हैं हम। ए, यहाँ पर सी एच ने क्या बोला बेटा? एक ओ, एक क क। अगर इसको हम च पढ़ेंगे, एच ओ हो जाएगा। अगर हम श पढ़ेंगे, एश ओ हो जाएगा। तो इसको हम एक ये वाला ही चुनेंगे, करेक्ट। तो आप लिख लो। आप कैसे लिखोगे? यहाँ पर आप क्या करोगे, ऐसे एको लिख के आप क्या करोगे, मैं पेन से लिख के बताती हूँ। यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके यहाँ पर आप के करके लिख लो। सॉरी, एरेज क्यों हो रहा है मुझे मालूम नहीं है। एक मिनट, हाँ। ऐसे करके आप उसको के यहाँ पर अंडरलाइन करके, यहाँ पर एक को बोल रहा है करके आप ऐसे अंडरलाइन करो। ठीक है ना बेटा? ओके, यस, करोगे ना आप? ओके, राइट। तो चलिए ऐसे करके आप एक एक को, जैसे आप आंसर मैं यहाँ पर चुनूंगी तो आप है ना वैसे कीजिएगा। ओके, राइट। तो हम टिक करें अभी, एको। वेरी गुड, आप करोगे ऐसे जैसे मैंने आपको समझाया था, अंडरलाइन करके। यहाँ पर सी एच जो है कौन सा स्वर निकालता है उसको वहां पर लिखिए। क का स्वर निकाला तो क लिखिए, च का स्वर निकाला तो च लिखिए, एस एच का स्वर निकाल तो एस एच लिखिए। तो अभी इसको लिखिए। यहाँ पर क्या लिखा है? यहाँ पर च इन चिन्ह, ये क्या है? ये बाघ को ही हम चिन्ह बोलते हैं। अगर हम इसको क करके पढ़ेंगे तो क इन किन्न हो जाएगा। अगर हम इसको श पढ़ेंगे तो शिन्न हो जाएगा, शिन्न। तो ये चिन्ह है, तो ये च वाला ही चुनेंगे। तो यहाँ पे आप अंडरलाइन करके यहाँ पे सी एच ही लिखिए। ओके,
अभी अगला वाला, इसको हम क्या पढ़ते हैं बेटा? केफ पढ़ते हैं या चेफ पढ़ते हैं या शेफ पढ़ते हैं? कौन सा सही है, चेफ केफ शेफ? हाँ, मैंने अभी बताया था। आमतौर पे लोग केफ च च ये वाला चुनते हैं, मगर ये वाला ही सही है, शेफ पढ़ना है। अगला वाला देखिए, ये जो फूल है इसको हम क्या बोलते हैं बताइए? आप बोलो, आप कौन सा सुने हो? ऑर्किड है या ऑर्चिड है या ऑर्शिड है? कौन सा है? वेरी गुड। यहाँ पे इसको ऑर्किड बोलते हैं बेटा, ऑर्चिड नहीं बोलते हैं। बहुत लोग यहाँ पे भी गलती करते हैं, ये फूल को ऑर्चिड करके बोलते हैं। ये ऑर्चिड नहीं है बेटा, ऑर्किड है। यहाँ पर क का ये वाला स्वर ही आएगा। देखिए, मैं लिख के बताती हूँ आपको। यहाँ पर अंडरलाइन कीजिए इसको। और इसको क्या लिखोगे आप? और क्या लिखोगे? और किड या शिड? क लिखोगे। एक मिनट, हाँ, ये क्यों मुझे रेस हो रहा है मालूम नहीं। ओके, लेट्स डू दैट। ओके। ओके, यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पे ऑर्किड, यही रेंज प्रोनाउंसिएशन है। तो ऐसे अंडरलाइन करके आप लिखिए कि इधर ऑर्क इड किड ऐसे पढ़ने का, ऑर्किड। आप ऐसे नहीं लिखोगे कि आपको ऑर्चिड करके। ओके, तो ऑर्चिड ऐसे हम उसको, यस, और च च च च ऑर्चिड नहीं है, ऑर्किड है। ओके, समझ में आया? यहाँ पे देखिए, च एप्ट, इतना बड़ा वर्ड आप पढ़ पाओगे? च च च। यहाँ पे चैप्टर बोलते हैं हम, कैप्टर और शैप्टर नहीं बोलते हैं हम। तो च च च च च ये वाला च ही लिखोगे। ये देखिए, मैं ख ख ख ख एनिक, मैकेनिक। ये देखिए, इतना बड़ा वर्ड आप पढ़ पा रहे हो। यहाँ पे यह च पढ़ेंगे तो मैचानिक हो जाएगा। क पढ़ेंगे मैकेनिक हो जाएगा। श पढ़ेंगे तो मैशानिक हो जाएगा। तो आप कुछ भी हो आप पढ़ पाओगे, मगर आपको सही तरीके से पढ़ने के लिए आपको ट्रायल एंड एरर मेथड में पढ़ना है कि हम मैकेनिक बोलते हैं या मैचानिक बोलते हैं या मैशानिक बोलते हैं। तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे बेटा? यस, के वाला ऑप्शन चुनेंगे, क्योंकि हम इसको मैकेनिक बोलते हैं। क क क। यहाँ पे सी एच ने क्या स्वर निकाला अपना? क क क क। तो मैं बहुत सारे वर्ड्स आपको बता रही हूँ, तो आप लिख लीजिए बेटा। ये देखिए, ये इसको झूमर को क्या बोलते हैं बेटा इंग्लिश में? शैंडलियर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शैंडलियर। तो शैंडलियर में क्या बोला उसने? श श। हम कैंडलियर नहीं बोलते हैं, इसको क वाला साउंड नहीं निकालता है। हम चैंडलियर भी नहीं बोलते हैं, हम शैंडलियर बोलते हैं। एस एच वाला साउंड निकालते हैं। ये आपको मालूम नहीं रहेगा, इसीलिए मैं तुरंत आंसर बता दिया आपको। एस एच का साउंड ही यहाँ पर निकालता है, जो कि शैंडलियर है, शैंडलियर। तो आप क्या करोगे बेटा यहाँ पर? ये वाला आपको मैं करके दिखाती हूँ। यहाँ पे आप अंडरलाइन करोगे आप और एस एच लिखोगे। एस एच लिखा मेरे बच्चों ने ऐसे। यहाँ पे इसको शैंडलियर पढ़ने का, आपको कैंडलियर या चैंडलियर नहीं पढ़ने का है। बहुत लोग इसको चैंडलियर पढ़ते हैं, मगर वो शैंडलियर ये वाला श पढ़ना है हमको। पढ़ा बेटा आपने? ऐसा लिखा आपने? ओके। ओके, मेरे बच्चों ने लिख दिया है। तो हम लिखेंगे इसको शैंडली। अगला देखेंगे, देखिए यहाँ पे, ये देखिए, ठ ए थे ख ख ख न ए ख एल, टेक्निकल। करेक्ट ही आ रहा है हमको, टेक्निकल। च पढ़ेंगे हम, ट च टच, इनिकल टचनिकल। श पढ़ेंगे, ट श टेक्निकल। अभी टेक्निकल करेक्ट है या टेक्निकल करेक्ट है या टेक्निकल करेक्ट है? हाँ, यहाँ पर सी एच ने क्या किया? क क क क साउंड निकाला। टेक्निकल, टेक्निकल नहीं है,
टेक्निकल भी नहीं है। तो टेक्निकल, क क क ये ही सही। बहुत बढ़िया। तो ये क्या है? हम पहले च पढ़ेंगे। च इप्स चिप्स, ये तो सही लग रहा है। हम क पढ़ेंगे, क इप्स किप्स, ये सही नहीं है। शिप्स, ये तो शिप्स नहीं है। ये तो जहाज नहीं है, ये तो चिप्स है। तो चिप्स। तो च च च च च ये वाला च ही है ना कॉन्सेप्ट को। तो क्या करता है हमारा च? हमारा च है ना, हमको पर निकालता है, जो कि है CH, च, क और श। जिसने नहीं लिखा है बेटा, वो लोग अभी लिख लीजिए। तो हम वापस इसको जोड़ के पढ़ेंगे, क्योंकि हमको अभी इनका स्वर मालूम है। च एम्प, चैम्प। एक ओ, एक ओ। ओ, यहाँ पर ओ ने क्यों अपना नाम बोला, वो सब हम आपको सिखाएंगे। च इन, चिन्ह। शेफ, शेफ। तो कोई भी आइंदा से शेफ नहीं बोलेगा बेटा, आप लोग क्या बोलोगे? शेफ बोलोगे। ओके, राइट प्रोनाउंसिएशन क्या है? शेफ है। वेरी गुड। अब ये देखिए, ऑर्किड, क। ऑर्चिड कोई भी नहीं मेरा बच्चा बोलेगा, ऑर्किड है। बहुत लोग ऑर्चिड करके बोलते हैं इसको। ये ऑर्किड है राइट प्रोनाउंसिएशन। ओके, जैसे शेफ में गलती करते हैं, यहाँ भी बहुत लोग उसका प्रोनाउंसिएशन गलत कर देते हैं। सो ऑर्किड है। ये वाला देखिए, चैप्टर है, चैप्टर। ये क्या है? मैकेनिक, मैकेनिक, क क क का प्रोनाउंसिएशन आया यहाँ पर। दूसरा वाला देखिए, शैंडलियर, श श श आएगा। चैंडलियर नहीं पढ़ने का, इसको भी बहुत लोग चैंडलियर बोलते हैं, ये शैंडलियर है। शैंडलियर। झूमर को क्या बोलते हैं बेटा? शैंडलियर बोलते हैं। तो आज आपने नया वर्ड्स भी सीखा ना बेटा, और उसको कैसे सही तरीके से प्रोनाउंस करते हैं वो भी आपने सीखा है ना बेटा। तो ये क्या है? टेक, क, यहाँ पर क बोला उसने, यहाँ पर टेक्निकल, टेक्निकल, क क क क टेक्निकल। यहाँ पर देखिए, चिप्स, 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 चिप्स। हो गया हमारा आंसर सबको सब। वेरी गुड, वेरी गुड। तो अभी आपको मैंने बहुत समझा दिया है। अभी आप लोग है ना, मुझे बताइए कि आप यहाँ पर कौन सा चुनोगे। ये क्विज जैसा है, तो आप लोग देखिए। बताइए अभी, ABC में कौन सा चुनोगे, वापस बताइए। अभी आपको समय दे रही हूँ। यहाँ पर क्या कर रहा है हमारा CH, कौन सा स्वर निकाल रहा है, बताइए बताइए। मेरे बच्चों ने लिखा होगा, मैं उम्मीद करती हूँ। मैं अगले स्लाइड पर जाती हूँ। आपको सिर्फ CH ने कौन सा, च बोला, श बोला या क बोला, आपको लिखना है। ओके, अगला। इसमें क्या बोला CH ने? क्या बोला? च बोला, श बोला, क बोला, लिखिए लिखिए। और आप जोड़ जोड़ के पढ़ोगे, कोई भी ऐसे स्पेलिंग नहीं पढ़ेगा, आपको सब लोग साउंड निकाल के पढ़ोगे। ये सारा आपको पढ़ना आएगा। हो गया? चुन लिया कौन सा वाला? अगला जाए। देखिए, इसमें अलग वर्ड्स हैं, जो अभी एक्टिविटी दिखा है उसमें अलग वर्ड्स है। तो CH में इतने सारे वर्ड्स हैं, देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पर क्या बोला अपना CH, लिख लिया बेटा? ये सारा आपको आना चाहिए। ये वाला क्या है देखिए, यहाँ पर CH ने क्या बोला? एंचर बोला, एंशर बोला, एंकर बोला, कौन सा है? हो गया? क्योंकि हमको आंसर्स भी डिस्कस करने हैं। ये देखिए, ये तो मैंने बोर्ड में लिख के बताया था, ये वर्ड पैराशूट है या पैराचूट है या पैराकूट है। ये क डालेंगे तो कूट हो जाएगा, श डालेंगे तो शूट हो जाएगा, च डालेंगे तो चूट हो जाएगा। पैराचूट है, शूट है, कूट है। ये देखिए, ब्राउशर है या ब्राउचर है, ब्राउकर है, बताइए बताइए। हो गया लिखना? अभी आंसर्स पर जाएं। सबने लिखा होगा मैं उम्मीद करती हूँ।
अभी आंसर्स पर जाते हैं। ये है च च च एट, चैट, हम च बोलते हैं हम इसको, तो ये वाला ही सही। दूसरा देखिए, ये जो है केमिस्ट, क क क क क केमिस्ट, तो ये जो है क क क क हम बोलते हैं हम, चेमिस्ट और शेमिस्ट नहीं बोलते हैं, तो इसलिए क बनना चाहिए। ये यहाँ पर च च च च एस्ट, चेस्ट बोलते हैं, शेस्ट और केस्ट नहीं बोलते हैं हम, चेस्ट, च च च च च। आज क्लास कैसा रहा जरूर बताइएगा मुझे। आपने कभी ऐसे सुना है, ऐसे सीखा है कि आज तक आपने? एंकर, कर बोलते हैं हम, एंचर और एंशर नहीं बोलते हैं हम, क क एंकर बोलते हैं, क वाला, के वाला क चुनोगे। ये देखिए पैराशूट बोलते हैं हम, पैराचूट नहीं बोलते हैं, पैराकूट नहीं बोलते हैं हम, श श श बोलते हैं, पैराशूट। लास्ट वाला देखिए, ब्राउशर, श श बोलते हैं हम, ब्राउचर या ब्राउकर नहीं बोलते हैं हम, ब्राउशर। ब्राउशर क्या होता है बेटा? कोई भी कंपनी कुछ नया सा कुछ लॉन्च करती है तो उसके लिए एक पेपर जैसा में बनाते हैं, अपने कंपनी के बारे में लिखते हैं, और जो भी उसमें प्रोजेक्ट है वो लिख के हम लोग को हाथ में देते होंगे। आपने देखा होगा बहुत सारे सिनेमा थिएटर में सब हाथ में एक पेपर जैसे थमाते हैं हमको कि हमारे कंपनी के बारे में जानो, तो ऐसे को ही ब्रोशर बोलते हैं, श्योर, ब्रोशर। ओके, तो बहुत बढ़िया मेरे बच्चे, आज CH ने क्या क्या स्वर निकालते हैं वो सारा आपने समझ लिया है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का जो कॉन्सेप्ट है हमारा, जो CH जो है च और श और क का स्वर निकालता है, वो तीनों स्वर आप बहुत सारे वर्ड्स मैंने एक्टिविटी के द्वारा बोर्ड में सब लिख के आपको समझाया है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आज के बाद आपको ये CH का 3 साउंड निकलता है, आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। ओके, तो बहुत सारा वर्ड्स और हम पढ़ेंगे और रूल्स पढ़ेंगे। तो मुझे उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का क्लास अच्छा लगा। तो आज के लिए इतना ही बेटा। जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद, धन्यवाद।